welcome to my YouTube channel. I am Rishika Shevkani, a first year medical student in Chongqing Medical University. So today I'm going to show you the campus of my university because lots of you guys recommend me this video. Finally here it is now. So without wasting any time, let's continue with our tour. So guys, ये है हमारी यूनिवर्सिटी का फ्रंट गेट जिसको हम चाइनीज में तामन भी बोलते हैं, विच मीन्स ईस्ट गेट. तो यहाँ पे हमारी दिखाओ ना यार. ले सुना क्या? ये भी मेरी गलती है. नहीं भाई मेरी गलती है. नहीं मेरी गलती है. नहीं बाबा नहीं मेरी गलती है यार. नहीं भाई साहब मेरी गलती है. मेरी गलती है ना. देखो लड़ाई झगड़ा करके यहाँ तमाशा मत बनाओ. एरिया बेसिकली कॉल्ड द टीचिंग एंड स्टडी एरिया, जहाँ पे हमारी डेली बेसिस पे क्लासेस लगती हैं. सो गाइस, आफ्टर टीचिंग एंड स्टडी एरिया हमारा आता है इंडोर स्पोर्ट्स एरिया, जहाँ पे बेसिकली हमारी पीई की क्लासेस होती हैं. आउटडोर स्पोर्ट्स एरिया जहाँ पे हम जनरल एक्सरसाइज कर लेते हैं और जनरल गेमिंग खेलते हैं.
मैं चली